जो किसी के 3 पैसे, मैं बात कर रहा हूं 3 रुपयों की नहीं, 3000 रुपयों की नहीं, 3 पैसे जानबूझकर दबा ले, बरोज़े क़यामत उसे 700 बाजमात नमाजों का सवाब देना पड़ जाएगा। 700 बाजमात नमाजें अपने पास तो शायद पूरी जिंदगी में नहीं है, और भी 3 पैसे के बदले। इधर तो लाखों करोड़ों रुपए खा के बैठे, एहसास ही नहीं है। आज नहीं कोई वसूल कर सकता, इसका मतलब ये नहीं कि कल कोई वसूल नहीं कर सकेगा। ट्राई टू अंडरस्टैंड। हम समझते नमाज, रोजा, हज, ज़कात, सदका, खैरात ये बहुत अच्छे काम हैं, मगर बंदों के हुकूक समझो। किसी की अमानत आती है उसे लौटाना होगा, ढूंढ के पहुंचाएं।